तो भाई आज हमारे पास है ड्यूक 390 जेन 3। आज मैं आपको इसका सुनाने वाला हूँ भाई एग्जॉस्ट नोट। सबसे पहले चाबी को करते हैं ऑन, ठीक है। तो भाई इसमें ना आपको एग्जॉस्ट मिलता है अंडर बेली, तो मैं आपको सुनाने वाला हूँ भाई अंडर बेली एग्जॉस्ट। न्यूट्रल स्टार्ट। तो भाई ये एग्जॉस्ट का साउंड कुछ ओके। तो भाई ऐसा आपको साउंड मिलता है ड्यूक 390 का। तो बताओ मुझे कमेंट करके कि आपका साउंड इसका कैसा लगा।